نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہمارے سبق کا آغاز ہوتا ہے طہارت کے مسائل میں سے باب نمبر 9 باب التیمم، تیمم کے مسائل کا بیان، تیمم کے مسائل، اور حدیث نمبر 109 بلوغ المرام کی حدیث نمبر 109 یہاں سے ہمارے سبق کا آغاز ہوتا ہے. حدیث ہے وَأَنْ جَابِرٍ جَابِرِ بْنِ عَبْدِ اللَّهِ رضی اللہ عنہ أَنَّ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم قال اعطیت خمسا لم يؤتهن احد قبلي نصرت بالرعب مسيره شهر وجعلت لي الارض مسجدا مسجدا وطهورا فايما رجل ادركته الصلاه فليصلي. وذكر الحديث وفي حديث حذيفه عند مسلم وجعلت تربتها لنا طهورا اذا لم نجد الماء. وأن علي رضي الله عنه عند أحمد وجعل التراب لي طهورا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سب سے پہلے ہم تیمم کے بارے میں کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہیں گے. نمبر ایک، تیمم کا لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے، پھر تیمم کی شروط، اور پھر تیمم کی مشروعیت کی حکمت، اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں اس کا رحمت ہونا. تو یہ تین باتیں پہلے بیان کریں گے، پھر اس کے بعد ہم احادیث کو پڑھیں گے. تو تیمم کا لغوی معنی ہوتا ہے، تیمم لفظ کا معنی ہے قصد کرنا، ارادہ کرنا، قصد و ارادہ کرنا اس لفظ کا معنی ہے. اور شریعت میں، شرعی اصطلاح میں اس سے مراد ہے کہ چہرے اور دونوں ہاتھوں پر مخصوص طریقہ پر عبادت کے طور پر مٹی ملنے کو تیمم کہتے ہیں. اور تیمم کی مشروعیت کیا ہے، یعنی شرعی حیثیت کیا ہے، اس کا حکم کیا ہے، تو کتاب و سنت تیمم کی مشروعیت پر دلالت کرتے ہیں، لہذا یہ عبادت ہے اور اس کی عبادت و مشروعیت پر امت کا اجماع ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ المائدہ آیت نمبر 6 میں ارشاد فرمایا فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا، پھر کوئی پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی کا قصد کرو. تو یہ قرآن پاک سے اس کا ثبوت ہے، اور باقی جو احادیث ہیں وہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے. اب تیمم کی کچھ شروط ہیں، شرائط ہیں. شرط کہتے ہیں کہ وہ کام جس کو اصل کام سے پہلے کیا جاتا ہے. تو کچھ ایسے امور ہیں کہ جن کو تیمم سے پہلے جاننا ضروری ہے، جن کا ہونا ضروری ہے. تو تیمم کی چند شروط جو ناگزیر ہیں وہ یہ ہیں. نمبر ایک، تیمم کرنا تب جائز ہے جب کسی کے لیے پانی کا استعمال وہ اس کے لیے نقصان دہ ہو، یعنی کہ اس کا عذر ہو، پانی کو استعمال نہ کرنے کا اس کے پاس عذر ہو، تو پھر تیمم کیا جائے گا. اب یہ جو عذر ہے یہ کئی لحاظ سے ہو سکتا ہے، کہ پانی کے معدوم ہونے کی وجہ سے ہو، یعنی پانی مل ہی نہیں رہا ہے، یا اس کے استعمال سے کسی نقصان کے لاحق ہونے کا خدشہ ہے تو اس وجہ سے تیمم کیا جا سکتا ہے. تو یہ متفق علیہ شرط ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے وہی سورہ المائدہ کی آیت نمبر 6 میں فرمایا فلم تجدو ماء،
के अल्फाज के साथ बयान फरमाया, और रही इसकी नजरी दलील तो वो ये है कि पानी से तकहीर असल है जबकि तयम्मुम इसकी फरा है, और असल के इम्कान के साथ फरा पर अमल जायज़ नहीं होता। तो इसमें जो बात पहली शर्त में बात बयान हुई वो यही है कि किसी उज़र की बिना पर पानी इस्तेमाल करने से अगर किसी नुकसान का ख़दशा है, बीमारी का ख़दशा है, कुछ चोट लगी हुई है, तो फिर वो तयम्मुम किया जा सकता है। या फिर पानी है ही नहीं है, पानी मिल ही नहीं रहा है, तो अब तयम्मुम किया जा सकता है। तो दूसरी शर्त ये कि तयम्मुम के जवाज के लिए नमाज के वक्त का दुखूल शर्त नहीं है, बस अदम माँ का तहकुक लाजिम है। यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए तयम्मुम किया जाएगा, नहीं, अगर पानी नहीं है कोई भी काम करना है पाक होने के लिए भी तयम्मुम किया जा सकता है, उसके लिए नमाज का वक्त होना ज़रूरी नहीं है। लिहाजा पानी ना मिलने का यकीन होते ही या इसके इस्तेमाल से ज़रर पहुँचने का यकीन होते ही तयम्मुम करना जायज़ हो जाता है, क्योंकि तयम्मुम पाक करने वाला है, लिहाजा जब भी तयम्मुम किया जाएगा वो ज़रूर पाक करेगा। तीसरी बात, तयम्मुम हदसे असगर और अकबर दोनों में एक सा है। अब ये हदसे अकबर क्या होता है, हदसे अकबर और असगर क्या होता है, इसकी बात पीछे गुजर चुकी है, क्योंकि तयम्मुम से मकसूद अल्लाह ताला की इबादत और दीन पर चलना है। और नंबर 5 के हदस के अलावा जैसे इजाला निजासत में तयम्मुम के जवाज में इख्तलाफ है, यानी कि एक तो है निजासत को दूर करना, एक है उससे पाक होना, वजू वगैरह करना। तो लेकिन सही यह है कि तयम्मुम इजाला निजासत के इरादे से जायज़ नहीं है, क्योंकि तयम्मुम से हदसे हुक्मी रफा होता है जबकि ज़ाहरी लगी निजासत ज़ायल नहीं होती। जिस्म पे अगर कोई निजासत लगी हुई है तो उसको तो दूर ही करना पड़ेगा, तो दूर करने के लिए भले मिट्टी ही इस्तेमाल कर ली जाए, जैसा कि आम तौर पर इस्तंजा, जैसे पीछे बात हमारी गई है कि कज़ाए हाजत में अगर इंसान जंगल में है तो वहाँ पर मिट्टी के ढेले इस्तेमाल करके वो पाकी तहारत हासिल की जाती है, तो इस तरह पहले निजासत को भी मिट्टी से दूर किया जा सकता है और फिर तयम्मुम किया जा सकता है। लेकिन ऐसा नहीं निजासत लगी हो और इंसान तयम्मुम कर ले तो ये जायज़ नहीं। तो इस एतबार से लगी निजासत के इजाला की इरादे से मशरू तयम्मुम बेफायदा होगा, इसलिए तयम्मुम सिर्फ हदस के रफा के साथ ही खास है। तो ये इसकी कुछ शुरूत हैं। अब यह है तयम्मुम की मशरूयत की हिकमत क्या है और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में इसका रहमत होना। तो बिलाशुबा तयम्मुम की मशरूयत बंदों पर अल्लाह ताला की रहमत का एक अजीम मजहर है, क्योंकि बसा औकात बाज़ लोगों के लिए पानी का इस्तेमाल शदीद मुज़िर और नुकसानदेह होता है। अब अगर हर हाल में पानी का इस्तेमाल ही लाजिम होता तो इसमें बंदों पर बेहद मुशक्क़त और हरज था, इसलिए इस मुशक्क़त और हरज को दूर करने के लिए तयम्मुम को मशरू किया गया। तयम्मुम उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है, यानी कि खासा से मुराद ये है कि सिर्फ आपकी उम्मत के साथ खास है, पहली उम्मतों के लिए ऐसा नहीं था, और ये हुक्म और ये रुख्सत पहली उम्मतों को हासिल ना थी। बस ये हुक्म नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के हक में अजीम रहमत और इसके खसाइस में से है, इसकी खसूसियात में से है। पहली उम्मतों को पानी ही इस्तेमाल करना होता था चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन हम मुसलमानों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ास रियायत दी है जिसकी बुनियाद पर अगर हमें पानी ना मिले तो हम तयम्मुम करके पाकी हासिल कर सकते हैं। तो ये तयम्मुम का माना मफहूम, उसकी मशरूइयत, उसकी शुरूत और उसकी हिकमत और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका रहमत होना बयार हुआ। अब हम हदीस की तरफ आते हैं। तो पहली हदीस है इस बाब में, हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उती तो खमसन लम युतहुन अहदुन कबली, मुझे 5 चीज़ें दी गई हैं, 5 चीज़ें मुझे अता की गई हैं जो मुझसे पहले किसी को अता नहीं की गई। नंबर 1, नुसिर तो बिर्रु बिमसीरत शहरिन,
कि मुझे एक महीना की मुसाफत से, मुझे एक महीना की मुसाफत से दुश्मन पर रोब दबदबे से मदद दी गई है। तो दूसरा, जुअलत लियल अर्द मस्जिदा, मेरे लिए सारी जमीन को मस्जिद बना दिया गया है। और तीसरा, मस्जिद बना दिया गया है और उसको पाकिजगी का जरिया बना दिया गया है। अय्युमा रजुलिन अदरकतुस्सलातु, अब जिस आदमी को भी जहां भी नमाज का वक्त हो जाए तो फलयुसल्ली, तो बस वो नमाज पढ़ ले। और आगे फिर मुकम्मल हदीस आएगी। और सही मुस्लिम में हजरत हुज़ैफ़ा रदी अल्लाह ताला उनकी जो रिवायत है उसमें क्या लफ्ज़ है, जुअलत तुरबतुहा के लना तहूरन, के फरमाया हजरत हुज़ैफ़ा रदी अल्लाह ताला से मरवी है कि जब हमें पानी दस्तियाब ना हो तो जमीन की मट्टी हमारे लिए हुसूल तहारत और पाकिजगी के लिए पाक बना दी गई है। जुअलत बना दी गई है तुरबतुहा, उसकी मट्टी लना हमारे लिए तहूरन पाकिजगी का जरिया, इला इजा लम नजीद इल्मा आ, जब हम पानी ना पाए, तो जब हम पानी ना पाए तो जमीन की मट्टी हमारे लिए पाकिजगी का जरिया बना दी गई है। आगे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है मुसनद अहमद में, तो फरमाया जुअलत तुराबु लिया तहूरत, कि मट्टी मेरे लिए हुसूल तहारत का जरिया बना दी गई है। तो इस हदीस में कई बातें हैं जो इससे हमें मालूम होती हैं, लेकिन सबसे अहम इसमें जो तयम्मुम का मसला बयान हुआ कि मट्टी को पाक बना दिया गया और मट्टी तहारत का जरिया है, अगर पानी ना मिले तो मट्टी के साथ हम तहारत हासिल कर सकते हैं। बाकी इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ खसूसियात का तذکرہ किया गया है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ ऐसी खसूसियात दी जो पहले किसी नबी को अता नहीं की गई, पहले किसी नबी को और किसी उम्मत को वो खसूसियात अता नहीं की गई जो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की है। वो क्या है? नंबर एक तो ये कि हाँ, नुसिरतु बिर्रुअब, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन से अभी एक महीना दूर होते थे, यानी कि एक महीना सफर करके इंसान जितनी दूर जा सकता है वो लगा लीजिए, मसलन वो 100 किलोमीटर जा सकता है, 200 किलोमीटर जा सकता है। तो अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन से 200 किलोमीटर, या जितना एक महीने में आदमी सफर तय कर सकता है, इतनी दूर होते थे कि दुश्मन पर आपका रोब पड़ जाता था, दुश्मन के दिल में आपका खौफ पैदा हो जाता था, दुश्मन डरना शुरू हो जाता था, खौफ ज़दा हो जाता था, बावजूद इसके कि उसके पास तमाम वसाइल, फौज, असलहा, हथियार, पूरी जंगी तैयारी होती थी, लेकिन फिर भी वो डरना और खौफ ज़दा होना शुरू हो जाता था, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी उनसे एक महीने की मुसाफत पर होते थे। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है, ये अल्लाह की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनाम था कि आपका दुश्मन आपसे खौफ ज़दा हो जाता है। दूसरे लफ्जों में आप यूं कह लीजिए कि जंग लड़ने से पहले ही दुश्मन जंग हार जाता है, क्योंकि जंग के अंदर एक तो है दो बदो जंग लड़ना, तलवार चलाना, फायर करना, एक होता है कि आसाबी तौर पर, जहनी तौर पर, मेंटली तौर पर जंग को हार जाना। तो जो शख्स मेंटली तौर पर, वो नफसियाती तौर पर जंग हार जाए और वो अंदर से डरा हुआ हो, तो उसके हाथ में भले तलवार पकड़ा दो, भले उसके हाथ में बंदूक पकड़ा दो, भले उसके हाथ में तीर पकड़ा दो, कुछ ही पकड़ा दो, तो ये हारा हुआ शख्स जंग नहीं लड़ सकता। तो ये अल्लाह की खास मदद थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, एक तो इसमें ये तذکرہ है, और दूसरा आपने फरमाया कि हाँ, फरमाया आपने ज़मीन को अल्लाह ताला ने मेरे लिए मस्जिद बना दिया, तो ये दूसरा इनाम है। यानी कि एक मुसलमान शख्स कहीं भी हो तो जब नमाज का वक्त हो जाए तो वो वहीं पर नमाज अदा कर सकता है, जबकि पहली उम्मतों के लिए ऐसा नहीं था। पहली उम्मतों के लिए
लाजिम था कि जब वो इबादत करेंगे तो अपनी इबादत गाह में ही आएंगे, और इबादत गाह में आकर ही इबादत करेंगे तो उनकी इबादत कबूल होगी, तसव्वुर होगी, वरना उनको इबादत गाह से बाहर इबादत करने की इजाजत नहीं थी। तो ये दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इनाम दिया, एहसान किया, रुख्सत दी कि भाई एक बंदा अगर कहीं दूर है, नमाज का वक्त हो गया, तब उसको वहां से चलकर मस्जिद आने की जरूरत नहीं है, बल्कि वो वहीं पर नमाज पढ़ सकता है। लेकिन इसमें अब ये ख्याल रहे कि ऐसा नहीं है कि इंसान अपने घर में बैठा हो और मस्जिद के करीब ही हो तो इंसान ये बहाना बना ले कि देखो जी अल्लाह ने तो इजाजत दी है, जहाँ नमाज का वक्त हो जाए वहीं पढ़ लो। नहीं, अब नमाज बा जमात अदा करना, मस्जिद में जाना, तो मस्जिद की वो मशरूईयत, मस्जिद में नमाज अदा करने का हुक्म और फजीलत और ताकीद, वो सारी अहादीस के अंदर मौजूद है। तो अब ऐसा नहीं है कि भी लोग घरों में नमाज पढ़े, नहीं, बल्कि ये इसलिए है कि जब कोई सफर पर हो, जंगल में हो, खेतों में हो, मस्जिदों से कहीं दूर हो, तो जहां भी नमाज का वक्त हो जाए वहां पर नमाज वो पढ़ ले। और तीसरा इनाम क्या है कि अल्लाह पाक ने मट्टी को, जमीन को वो तहारत का जरिया बना दिया, यानी कि पहले तो यही था कि सिर्फ पानी के साथ ही तहारत होगी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके जरिए से पूरी उम्मत को अल्लाह ने ये रुख्सत अता फरमाई है कि वो मट्टी के साथ भी तहारत हासिल कर सकते हैं। और ऐसे ही बाकी इसके अंदर तीन चीज़ों का तذکرہ आ गया और दो चीज़ों का तذکرہ इसके अंदर नहीं है, और वो दो चीज़ें क्या हैं। एक ये है कि गनीमत जो थी, पहले जब जंग होती थी और जंग के जरिए से दुश्मन से जो माल गनीमत मिलता था वो पहली उम्मतों के लिए हलाल नहीं था, बल्कि उस गनीमत को मैदान में रखते थे, आसमान से आग आती थी और जला जाती थी। तो लिहाजा हमारे लिए क्या है कि वो गनीमतें हलाल कर दी गई हैं। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ जंगें लड़ी हैं तो आपके हाथ बहुत सारा माल आया है, वो माल सोने चांदी की सूरत में हो, भले मवेशियों जानवरों की सूरत में हो, या फिर वो खुराक और गल्ले की सूरत में हो, कपड़े की सूरत में, कोई भी चीज़ दुश्मन से जो मिली है तो उसको फिर मुसलमानों में तकसीम किया गया, तो वो गनीमत का माल भी हलाल किया गया है। तो ये अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खसूसियात अता फरमाई है। तो इस हदीस से हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने बिलखसूस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए जाने वाले जो इम्तियाजात हैं उनका जिक्र किया है, और इसके साथ साथ इसमें पानी के दस्तयाब ना होने की सूरत में शरीयत इस्लामिया ने तयम्मुम का जो हुक्म दिया है, सहूलत वहाँ पहुँचाकर उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत बड़ी आसानी पैदा करती है कि मट्टी से वो तयम्मुम किया जा सकता है। तो मट्टी पाक है, मट्टी से तयम्मुम किया जा सकता है। अब सवाल ही पैदा होता है कि तयम्मुम कैसे किया जाएगा, उसका तरीका क्या है, तो वो अगली हदीस में इसका तज़किरा आ रहा है। दूसरी हदीस है वो अनमार इब्न यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा काला बअथनी अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हाजतिन फअजनबतु फलम अजिद अल्माअ फतमर्रगतु फिस्सईदी कमा यतमर्रगु दाब्बा ثم اتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك فقال انما كان يكفيك ان تقول بيديك هكذا ثم ضرب بيديه الارض ضربه واحده ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه متفق عليه واللفظ لمسلم وفي روايه للبخاري وضرب بكفيه الارض ونفخ فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه। हज़रत अम्मार बिन यासर रदी अल्लाह ताला अन्हु वो रिवायत करते हैं, फरमाते हैं काल अब्बा आसनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा फी हाजतिन किसी काम से, किसी किसी ज़रूरत के सिलसिला में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा। फअजनबतु तो मैं जुम्बी हो गया, जुम्बी होने से मुराद किया तो मैं सोया, सोया तो फिर मुझे एहतलाम हो गया, गुसल की हाजत हो गई, मुझे गुसल फ़र्ज हो गया मुझ पर। फलम अजीदिल मा तो मुझे पानी नहीं मिला, मुझे पानी दस्तियाब ना हुआ। तो जब मुझे पानी दस्तियाब ना हुआ तो फिर मैंने क्या किया, वतमर्रगतु फिस्सईदी, तो फिर मैं मट्टी में लोट पोट हुआ, मट्टी में लेटा। कमा ये तमर्रगु दाब्बा, कैसे लेटा, जैसे कोई चौपाया जमीन में लेटता है, जैसे आमतौर पर घोड़ा गधा उसको ले जाते हैं लोग
तो फिर वो जमीन में लेट नहीं मारता है, लेटता है। तो कहते हैं मैंने भी मट्टी देखी और उस मट्टी में मैं फिर लेट गया, और लेटा क्यों, इसलिए लेटा ताकि मेरे जिस्म पर मट्टी लग जाए और सारे बदन पर जैसे पानी लगता है वैसे मट्टी लग जाए, तो फिर मैं क्या हो जाऊंगा, पाक हो जाऊंगा। फकाल, तो वो कहते हैं हाँ, सुम्मा अतैतु नबिया, फिर मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, फजकर तो लहू ज़ालिका, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका तज़करा किया, जी मैं ऐसे ऐसे जुम्बी हो गया था और फिर पानी नहीं मिला था, तो फिर मैंने अब पाक होने के लिए फिर ऐसे किया था, यानी मट्टी को देखा और मट्टी को देख करके मैं उसमें लेट गया और सारे बदन पर मैंने मट्टी लगा ली ताकि मैं पाक और साफ हो जाऊं। फकाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात सुनी, फिर आपने फरमा इन्नमा कान यक्फी का अन तकूल बियदै कहा कजा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात सुनी और फिर फरमाया तुझे अपने हाथ से इस तरह कर लेना ही काफी था। तो फिर आपने अपने हाथों से करके दिखाया, कैसे करके दिखाया, तुम जरा बियदै ही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ जमीन पर मारे, जरबतन वाहिदतन एक मरतबा मारना, थुम्मा मसहा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसहा शिमाल अलल यमीन, फिर अपने बाएं हाथ को दाएं हाथ पर छुआ, वजाहिर कफ्फैहि वजहहु, और हथेली के बाहर की तरफ और फिर अपने चेहरे पर छुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथों को एक मरतबा जमीन पर मारा, फिर बाएं हाथ को दाएं पर मला और अपने हाथों की पुश्त और चेहरे पर। तो इस हदीस को इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है और ये लफ्ज इमाम मुस्लिम के, और सही बुखारी के अल्फाज क्या हैं, वज़रबा बिकफ्फैहिल अर्ज़ा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों हथेलियां जमीन पर मारी, वनफख फीहिमा, फिर उनमें आपने फूंक मारी, थुम्मा मसह बिहिमा वजहहु वकफ्फैहि, फिर आपने अपने चेहरे और हाथों पर उसको मला। तो इस हदीस में, इस हदीस से कई बातें मालूम हुई, जिनमें से सबसे अहम बात यह है कि मसह करने का तरीका क्या है। तो मसह करने का तरीका यह है कि जब आदमी को पानी ना मिले और अब वो पाक होना चाहता है, नमाज पढ़ना चाहता है, तो अब वो तयम्मुम करेगा। तो तयम्मुम कैसे करेगा कि वो ऐसे अपने हाथ ले और उन हाथों को ऐसे जमीन पर मार, जमीन पर मार दिया, मट्टी लग गई अच्छे तरीके से, फिर इन दोनों में क्या मार ले, ऐसे करके फूंक मार ली, फूंक मार ली। अब उसके बाद इस हदीस में क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया, फिर आपने अपने वज़ाहिर कफ्फैहि वजहहु, आपने ऐसे अपने दोनों हाथों की जो हथेली है ना बाहर वाली साइड ऐसे और ऐसे फेर लिया एक काम, और फिर अपने हाथ को चेहरे पर करके ऐसे फेर लिया। तो ये हो गया तयम्मुम, बस इतना ही करना। आगे जो है ना, वज़रब कफ्फैहिल अर्दा, अपने हाथों को ऐसे जमीन पर मारा, मट्टी लग गई, वो नफख फीहिमा, फिर उनमें फूंक मारी ऐसे करके, थोड़ी फूंक मार ली ताकि जो दर्द लगा हुआ ज्यादा वो झड़ जाए। सुम्मा मसह बिहिमा वजहहु, फिर आपने इसके साथ अपने चेहरे पर मला ऐसे, व कफ्फई ही, और ऐसे अपने हाथों पर मला। ये दो तरीके हैं। दो तरीके क्या हैं, या तो पहले अपने ऐसे हाथों पर मल लो और फिर अपने चेहरे पर मल लो, या दूसरा तरीका क्या है कि पहले अपने चेहरे पर ऐसे हाथ फेर लो और फिर अपने हाथों पर फेर लो। तो ये तरीका हो गया। तो तयम्मुम का तरीका क्या हुआ कि मट्टी जहां हो, जमीन, मट्टी, यानी कहीं पर भी गर्द पड़ा हो, मट्टी पड़ी हो, तो बस उस मट्टी पर आपने ऐसे हाथ मार दिए, उसको मार करके उसमें फूंक मार लो, ऐसे फूंक मार ली, फिर उसके बाद चेहरे पर फेर लो और फिर अपने हाथों पर फेर लो। ये तयम्मुम हो गया। अब इसके बाद आप नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, यानी जो काम वुजू करके कर सकता है आदमी वो भी ऐसे कर सकता है। और ये तयम्मुम दोनों कामों के लिए होगा, अगर किसी ने गुसल करना हो तब भी वो इतना ही काम करेगा, अगर किसी ने वुजू करना हो तब भी इतना ही काम करेगा, इससे ज्यादा नहीं है। अब ऐसा नहीं है जब वुजू करना है तो ऐसे अपने हाथों पर भी करेगा, फिर कोहनियों तक भी हाथ फेरेगा, ऐसे फेरेगा,
और ऐसे पांव धोने नहीं, ऐसा कुछ नहीं करेगा। तो इस हदीस में सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, सही तरीन रिवायत है, इसमें बता दिया गया। तो ये सही तरीन तरीका और ये सही तरीन रिवायत, इसके अलावा इस बाब में, इस मसला में जितनी भी रिवायात हैं, वो रिवायात या तो मौकूफ हैं, मौकूफ से मुराद वो सहाबा कराम के अकवाल हैं, या फिर वो रिवायात वो अपने पाए सबूत को नहीं पहुंचती हैं। लेकिन ये ऐसी हदीस है, ऐसी रिवायत है, इसमें किसी किस्म का कोई शक शुबा नहीं, हर लिहाज से ये सही तरीन रिवायत है। तो इसलिए ये सबसे बेहतर रिवायत हुई तयम्मुम के तरीका के बारे में। तो लिहाजा अब हमें ये हदीस, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल भी है और फेल भी है, इसमें दोनों चीजें हैं, कौल भी और आपका फेल भी, तो दोनों एतबार से फायदा दे रही है कि तयम्मुम के लिए एक जर्ब ही काफी है, यानी एक दफा हाथ मारना ही काफी, और हथेलियों की बैरूनी और अंदरूनी सतह पर मसा करना है, कोहनियों तक नहीं। तो इस बाब में ये हदीस सही तरीन है, इसके मुकाबले में जो दूसरी रिवायात है वो या तो ज़ईफ़ है या फिर मौकूफ़ है, जो इस हदीस का मुकाबला नहीं कर सकती। तो इस हदीस से मालूम होता है कि तयम्मुम में चेहरे और हाथों के लिए एक ही ज़र्ब काफ़ी है, एक ही ज़र्ब काफ़ी है, एक ही दफ़ा हाथ मारना काफ़ी है। तो अब आगे कुछ रिवायात आएंगी, लेकिन उन रिवायात में दो ज़र्बों का भी जिक्र होगा, लेकिन जो बात यहाँ कही जा रही है कि ये रिवायत सबसे सही है, चूँकि ये जो है ना बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, तो बाकी जो रिवायात होंगी या तो वो मौकूफ़ हैं या फिर वो ज़ईफ़ हैं, यानी कि वो किसी न किसी इल्लत की वजह से वो काबिले कबूल नहीं होंगी। बाकी हम तो इसी चीज़ के पाबंद हैं ना कि जो रसूलुल्लाह सल्लम की सही हदीस हम तक पहुंच जाए और जिसमें किसी किस्म का कोई शक शुबा ना हो, तो फिर हम उसको अपना लें। अब जो सही बात हो जिसमें कोई शक शुबा ना हो, उसके होते हुए ऐसी किसी बात की तरफ इल्तिफात करना कि जिसके बारे में मुहद्दिसीन कह रहे हों या तो ये रिवायत सही नहीं है या फिर ये सहाबी का कौल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं है, तो फिर हमें उस तरफ जाने की ज़रूरत क्या है? तो हमें उस तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही फरमान, सही हदीस हम तक पहुँच गई है। और दूसरा फिर इसमें एक और अहम बात जिसको समझ लेना चाहिए वो क्या है, वो ये बात मालूम हो गई कि जब एक नस मौजूद हो, नस का मुराद होता है सरी तौर पर कुरान की आयत मौजूद हो या रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान, आपकी हदीस मौजूद हो, तो जब नस मौजूद हो तो फिर नस के होते हुए इंसान अपना कियास नहीं कर सकता, अपना कियास नहीं कर सकता। नस का इलम ना होने की बिना पर तो कोई आदमी कियास कर सकता है, जैसा कि खुद हजरत अम्मार बिन यासर रदी अल्लाह ताला अन्हो वो फरमा रहे कि उन्होंने क्या किया कि उन्होंने मिट्टी के अंदर वो लेटे, तो मिट्टी के अंदर वो लेटे हैं, तो पानी वो ना मिला तो इस वजह से लेटे हैं। अम्मार बिन यासर ने पानी ना मिलने पर अपनी अकलो दानिश से जमीन पर लोट पोट होने का अमल इख्तियार किया कि जब पानी से गुसल किया जाता है तो सारा बदन धोया जाता है, और मिट्टी भी चूंकि पानी के कायम मुकाम है इसलिए सारे जिस्म पर मिट्टी लगनी चाहिए, तो इसलिए उन्होंने ऐसा कि ये उनकी अकल थी, ये उनकी सोच थी, उन्होंने अपनी सोच से किया। अच्छा, उनको नस का इलम नहीं था, यानी कि उनको हदीस मालूम नहीं थी, तो नस का इलम ना होने की बिना पर उन्होंने ऐसा अमल किया, वरना नस की मौजूदगी में मुज्तहिद के कियास की कोई हैसियत नहीं। लिहाजा जब नस कियास के मुखालिफ हो तो इस सूरत में किसी के लिए भी ये रवा नहीं कि वो नस को छोड़कर कियास पर अमल करे। रसूलुल्लाह सल्लम के अमल से ये भी साबित होता है कि आपने जमीन पर अपनी हथेलियां मारी और फिर पर फूंक दिया, लिहाजा जरब लगाने के बाद, हाथ जमीन पर मारने के बाद फूंक देना भी सुन्नत है। तो एक जुम्बी के लिए पानी की अदम मौजूदगी में इतने तयम्मुम कर लेना काफी है। ये जो नस और क्यास की बात हुई ना, तो नस और क्यास की बात हो सकता है सारी सारी सामयात को, सारी बहनों को, माओं को, बेटियों को समझ ना आ रही हो, तो वो ये है, नस है कुरान और हदीस। जब किसी आदमी को किसी मसला में कुरान और हदीस का इलम ना हो, तो पहले तो फिर वो कोशिश करे कि वो पूछ ले,
सवाल करें, जैसे कुरान में आता है फसअलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हें किस चीज का इल्म नहीं है तो फिर उन लोगों से पूछ लो जिनके पास इल्म है, तो पूछे। लेकिन अगर कोई शख्स ऐसी जगह पर है जहां पर वो किसी से राबता नहीं कर सकता, किसी से पूछ नहीं सकता, जैसा कि हजरत अम्मार बिन यासर रजी अल्लाह ताला अन्हु थे, तो हाँ फिर उसको जो समझ आए वो कर ले तो वो ठीक है। लेकिन जब उसको सही हदीस मालूम हो जाएगी, नस मालूम हो जाएगी, फिर वो अपना अमल छोड़ देगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको उसने अपनी अकल के मुताबिक कोई अमल किया, फिर बाद में उसको कुरान और हदीस मालूम हो गया लेकिन फिर भी वो अपनी अकल पर ही चलता रहे, नहीं, ऐसा दुरुस्त नहीं होगा, ऐसा करना दुरुस्त नहीं होगा, बल्कि ये एक जुर्म बन जाएगा। जब तक इल्म नहीं था तब तक तो खैर थी, लेकिन जब उसको इल्म हो गया तो अब तो इसके लिए कोई गुंजाइश है ही नहीं है। लिहाजा अब बाज लोग ऐसा करते हैं कि उनको कुरान हदीस बता भी दो, फिर भी वो कहते हैं देखो भाई कुरान और हदीस तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन चूंकि हम ऐसा ही करते हैं, आज तक ऐसा ही करते आ रहे हैं, या फिर हमारे मुफ्ती, हमारे जो आलिम है, उसने ऐसा ही बताया है, तो लिहाजा हम तो ऐसा ही करेंगे, तो दरअसल उनका ऐसा कहना ये दुरुस्त नहीं है। उनको अपने इस रवैये पर गौर फिक्र करना चाहिए, क्योंकि जब हदीस आ गई, कुरान आ गया, तो फिर हमें तो किसी और का कौल वो नहीं अपनाना चाहिए। जैसा कि सहाबा कराम का भी यही अमल था, आइम्मा का भी यही अमल था, जैसा कि हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से कहा गया, जी अगर किसी मसला में आपकी राय ये हो लेकिन हदीस में कुरान कुरान में ऐसा जाए, फिर क्या करें? उन्होंने कहा मेरी बात को छोड़ दो, कुरान को ले लो। फिर किसी ने सवाल किया अगर आपकी राय यूं हो और रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस में यूं हो तो फिर क्या करें? तो फिर आपने फरमाया फिर भी तो मेरी बात को छोड़ दो, हदीस को ले लो। फिर किसी ने सवाल किया कि अगर आपकी राय यूं हो और सहाबा कराम की राय यूं हो तो फिर क्या करें? उन्होंने कहा मेरी बात को छोड़ दो, सहाबा कराम की बात को ले लो। तो इसका मतलब उन्होंने तो ये कहा इदा सहल हदीस फहुवा मजहबी, जब भी सही हदीस मिल जाए वही मेरा मजहब है। लेकिन आज अगर किसी शख्स को हदीस सुना दो और वो कहे नहीं जी इमाम साहब ऐसे करते थे तो लिहाजा हम तो ऐसे ही करेंगे, तो वो दर हकीकत इमाम साहब की बात भी नहीं मान रहे। इस बात को आप यूं समझ लीजिए, क्यामत के दिन इस बंदे ने जो अमल किया वो तो किया है, लेकिन क्यामत के दिन अगर इससे कहा जाए हाँ भाई बताओ तुमने ये तरीका क्यों अपनाया जबकि हदीस में तो ये तरीका आता है, क्या तुम्हें बताया नहीं गया था कि भी इस काम इस तरह करो, नमाज इस तरह पढ़ो? तो वहां पर कोई शख्स कह सकेगा कि जी मुझे तो मैंने तो वैसे किया जैसे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह किया करते, मैंने तैसे किया। अच्छा उसे पूछा जाएगा भाई तुम ये बताओ तुम्हें हदीस मालूम हो गई, किसी ने तुम्हें हदीस बताई थी, इसके बावजूद तुमने ऐसा किया? और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को फिर बुला लिया गया फर्ज कीजिए, तो क्या इमाम साहब इस बात को तस्लीम कर लेंगे, मान लेंगे? आप उनको मुतमईन कर पाएंगे? क्या वो ये नहीं कहेंगे कि मैं तो कहकर आया था कि जब हदीस सही मिल जाए उसको अपना लेना और मेरी बात को छोड़ देना? तो फिर हम क्यामत के दिन क्या करेंगे, किसके पास जाएंगे, फिर हमारा उजर बहाना क्या होगा? तो इसलिए दुनिया में हमें होश करनी चाहिए और दुनिया में हमें जो है इंसाफ की बात करनी चाहिए, और इंसाफ की बात यही है जब हदीस आ गई, कुरान की आयत आ गई, फिर किसी का कौल, किसी का फतवा, किसी का तरीका, उस सब को छोड़ देना चाहिए। और यही सहाबा कराम का तरीका था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हुमा, उनका ये तरीका है। और उनमें से गालबन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु या अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदी अल्लाह का कौल है, वो फरमाते हैं इन्नी अख्शा अन यमतर अलैकुम हिजारतुम मिनस समा, भाई मुझे डर है तुम पर कहीं आसमान से पत्थरों की बारिश ना कर दी जाए। क्यों बारिश ना कर दी जाए, क्या वजह है? कि इन्नी अकूलु काल रसूलुल्लाह, मैं तुमसे कहता हूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तकूलू न काल अबू बकर व उमर, और तुम आगे से कहते हो अबू बकर ने यूं फरमाया, उमर ने यूं फरमाया। तो अब गोया के रसूलुल्लाह सल्लम की बात के मुकाबला में, रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस सुन लेने के बाद हजरत अबू बकर और हजरत उमर का कौल पेश करना, ये इतना बड़ा जुर्म है सहाबी के नजदीक कि कहीं तुम पर आसमान से पत्थरों की बारिश ना बरसा दी जाए। तो जब आप सल्लम की हदीस के होते हो
सहाबी का कौल और अमल, और सहाबा कराम में से भी वो जो अशरा मुबशरा में से, जो खुलाफा राशिदीन में से, और फिर जो जन्नती लोगों में से, उनकी बात की जब कोई हैसियत नहीं रहती तो फिर और किसी की बात की क्या हैसियत हो सकती है। तो इसलिए हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि जब हदीस आ जाए फिर हमें हदीस को अहमियत देनी चाहिए, क्योंकि यह हदीस का एहतराम है, यह हदीस की इज्जत है। जो हदीस का एहतराम करेगा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का एहतराम करेगा, गोया के वो अल्लाह, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही एहतराम कर रहा है। और अगर किसी के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश की जाए, बात पेश की जाए, वो उसका एहतराम ना करे, तो दर हकीकत वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम नहीं कर रहा। तो इसलिए हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाना चाहिए। तो तयम्मुम के बारे में फिर आपका तरीका क्या हुआ, जो सही रिवायत से साबित है, बार बार लफ्ज बोल रहा हूँ, सही हदीस से जो साबित है उसमें क्या है, एक जर्ब लगाना, ऐसे जमीन पर हाथ मारना, फिर उनमें फूंक मारना, और फिर उसको चेहरे पर फेर लेना, और फिर उसके बाद अपनी हथेलियों पर फेर लेना। ये तयम्मुम का तरीका जो सही हदीस में आता है। अल्लाह ताला हमें सही हदीस को अपनाने की तौफीक अता फरमाए, एहतराम सबका करने की तौफीक अता फरमाए, लेकिन बात और तरीका और अमल रसूलुल्लाह सल्लम का इख्तियार करने के अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आगे हदीस है, वानी इब्न उमर रदी अल्लाह अन्हुमा काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तयम्मुमु ज़रबतान ज़रबतुन लिलवज व ज़रबतुन लिलयदैन इला अलमिरफ़क़ैन रवाहु दारक़ुतनी व सहहहु अलअइमतु वक़्फ़हु। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्तयम्मुमु ज़रबतान, तयम्मुम के लिए दो ज़रबे हैं, दो दफ़ा हाथ ज़मीन पर मारना है। ज़रबतुन लिलवज़, एक दफ़ा हाथ ज़मीन पर मारा जाएगा चेहरे के लिए, व ज़रबतुन लिलयदैन इलल मिरफ़क़ैन, और दूसरी दफ़ा हाथ मारा जाएगा हाथों के लिए कोहनियों तक। रवाहु दार कुतनी, इस रिवायत को, इस हदीस को रिवायत किया है इमाम दार कुतनी ने, व सहहहुल आइम्मतु वक्फहु, और दूसरे आइम्मा ने इसके मौकूफ होने को सही कहा है। अब मौकूफ क्या होता है, मौकूफ उस रिवायत को कहते हैं जो किसी सहाबी का कौल। तो इसका मतलब अब ये जो रिवायत है, अब आइम्मा ने कहा है कि ये हदीस नहीं है, बल्कि सही बात यह है कि ये क्या है, ये मौकूफ रिवायत। अच्छा, अब इसके बारे में जो शारहीन हदीस ने लिखा है कि अत्तयम्मुम ज़रबतान वाली हदीस को हाकिम और बहकी ने मरफून रिवायत किया है, आइम्मा हदीस ने अली बिन ज़ुबियान के ज़ईफ़ होने की वजह से इस हदीस को ज़ईफ़ कहा है, और दीगर उलमा ने भी इसको ज़ईफ़ ही करार दिया है। इसके और भी कई तुरुक हैं, मगर सभी ज़ईफ़ शुमार किए गए हैं। यानी वही बात जो पीछे हमने बात की थी, सही बात यही है कि तयम्मुम के लिए एक ज़र्ब है, उसके साथ ही अपने चेहरे पर और अपने हाथों पर वो मसा किया जाएगा, तयम्मुम किया जाएगा। बाकी जो रिवायात है वो सही नहीं, जैसे ये रिवायत है तो ये भी सही नहीं। आगे रिवायत और आ रही, व अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सईदु वुज़ूउल मुमिनि मुस्लिमि व इन लम यजिद अल्माअ 10 सिनीन। فَإِذَا وَجَدَ الْمَاءَ فَلْيَتَفَشَّرَ رَوَاهُ الْبَزَّارُ وَصَحَّهُ ابْنُ قَتَّانَ وَلَكِنْ صَوَّبَ الدَّارِقُطْنِيُّ إِرْسَالَهُ وَلِلتِّرْمِذِيِّ عَنْ أَبِي ذَرٍّ نَحْوَهُ وَصَحَّهُ وَالْحَاكِمُ أَيْضًا۔ حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السعید، پاک مٹی، مٹی مومن کا وضو ہے۔ السعید وضوء المؤمن، मट्टी मोमिन का वजू है। अच्छा, व इन लम यजिद अल्मा अशर सिनीन, अगरचे वो 10 साल भी पानी ना पाए, यानी अगर 10 साल भी पानी ना मिले तो वो मट्टी के साथ वजू कर सकता है, क्योंकि मट्टी मोमिन का वजू है। फैजा वजद अल्मा, जब वो पानी उसको मिल जाए, पर यत्तक अल्लाह, तो फिर वो अल्लाह से डरे,
और उसको अल्लाह से डरना चाहिए, और वला युमिस्सहु बशरतहु, और वो फिर छुए उसके साथ अपनी जिल्द को, यानी कि फिर वो पानी इस्तेमाल करे। जब उसको पानी मिल जाए फिर उसको अल्लाह से डरना चाहिए और फिर वो पानी इस्तेमाल करे। रवाहुल बज़ार, इस हदीस को रिवायत किया है इमाम बज़ार ने, वसहहु इब्नु कत्तान, और इब्नु कत्तान ने इसको सही कहा है। वलाकिन, लेकिन जो सबब अद्दार कुतनी इरसालहु, इमाम दार कुतनी ने जो करीने सवाब बात कही है, दुरुस्त बात कही है उन्होंने, वो क्या है कि ये मुरसल रिवायत, ये क्या है मुरसल, इमाम दार कुतनी ने इसके मुरसल होने को दुरुस्त और करीने सवाब कहा है। वल तिर्मजी, और इमाम तिर्मजी रहमतुल्लाह अलैह ने भी रिवायत की है, अन अबी जर नहवहु, ऐसी एक रिवायत इमाम इमाम तिर्मजी ने हजरत अबू जर रदी अल्लाह तआला से। वसहहुल हाकिम, सहहहु वल हाकिम अयज़न, और उसको इमाम तिर्मिज़ी ने सही कहा है और इमाम हाकिम ने भी उसे सही कहा है। तो इस हदीस में भी तयम्मुम को वुजू करार दिया गया है, तो गोया तयम्मुम वुजू का कायम मुकाम और बदल है। जब ये पानी का बदल है तो फिर दोनों के अहकाम भी एक जैसे होंगे, यानी एक वुजू से जितनी नमाजें पढ़ सकता है तयम्मुम से भी उतनी नमाजें पढ़ी जा सकती हैं। बाज लोग इस हदीस की रूह से तयम्मुम से रफे हदस के कायल नहीं, इनके नज़दीक सिर्फ नमाज मुबा होती है। जब नमाज से फारिग होगा तो फिर वैसा ही वो जुम्बी होगा जैसा कि तयम्मुम से पहले था। तो पहला मसलक जो है वो अहनाफ का है, इनके नज़दीक एक तयम्मुम से जब तक तयम्मुम कायम रहे कई फराइज अदा हो सकते हैं। सईद इब्न मुसैब, हसन बसरी, जोहरी, सुफियान सौरी की भी यही राय है, मगर इमाम शाफी, इमाम मालिक और इमाम अहमद कहते हैं तयम्मुम से तहारत कामला हासिल नहीं होती, बल्कि इससे जो तहारत हासिल होती है इसकी हैसियत माजूर की इस तहारत की तरह है जो महज जरूरत के लिए एक महदूद मुद्दत तक हासिल होती है, और इससे सिर्फ एक ही फर्ज जिसके लिए तयम्मुम किया गया हो अदा हो सकता है। तिर्मिज़ी में इमाम हजरत अबू ज़र रदी अल्लाह तआला से मरवी सही हदीस जिसका हवाला दिया गया है इस तरह है कि अबू ज़र रदी अल्लाह तआला को जब मदीना मुनव्वरा की आबो हवा रास ना आई तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू ज़र को ऊँटों में रहने का हुक्म फरमाया। अबू ज़र रदी अल्लाह तआला का बयान है कि मैंने ऊँटों में रहना शुरू किया, कुछ देर बाद अबू ज़र ने आप सल्लम की खिदमत में अर्ज की कि अबू ज़र तो तबाह हो गया। आपने दरियाफ्त किया, आपने दरियाफ्त फरमाया कि क्या हुआ। अबू ज़र ने अर्ज़ किया, जनाब लाहक हो जाती है, मैं जुम्बी हो जाता हूँ और मेरे पास पानी नहीं होता तो क्या करूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे पानी ना मिले इसके लिए मिट्टी पाक करने का जरिया है, अगरचे 10 साल तक यही हाल रहे। तो इस हदीस का पस मंजर वो ये है जो आपने 10 साल का तज़किरा इसमें किया है। तो आगे हदीस है, وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاه وليس معهما ماء فتيمما سعيدا طيبا فصليا ثم وجدا الماء في الوقت فاعاد احدهما الصلاه والوضوء ولم يعيد الاخر ثم اتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال للذي لم يعد اصبت السنه واجزاتك اجزاتك صلاتك وقال للاخر لك الاجر مرتين رواه ابو داود والنسائي। حضرت ابو سعيد خدري رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں خرج رجلان في سفر, دو آدمی سفر پر روانہ ہوئے, سفر پر نکلے, فحضرت الصلاه, تو نماز کا وقت ہو گیا, وليس معهما ماء, उनके पास पानी नहीं था, फतयम्ममा सईदन तय्यिबा, तो दोनों ने पाक मिट्टी से तयम्मुम किया, फसल्लया, फिर उन्होंने नमाज पढ़ ली, थुम्मा वजदल मा फिल वक्ती, और फिर पानी भी उनको दस्तियाब हो गया जबकि अभी नमाज का वक्त बाकी था। फआद अहदुहुमा अस्सला वल वुजूआ, तो इनमें से एक ने अपनी नमाज को भी दोहराया और वुजू को भी दोहराया। वलम युईदिल आखरो, और दूसरे ने अपनी नमाज को ना दोहराया।
अतया रसूल अल्लाही, फिर वो दोनों रसूल अल्लाह सल्लम के पास आ गए। फ़ज़करा ज़ालिक लहू, इन दोनों ने फिर सारा वाक्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। वक़ाल लिल्लज़ी लम युईद, तो जिस आदमी ने नमाज नहीं लौटाई थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, असबत सुन्ना, कि तू सुन्नत को पहुंच गया, तूने सुन्नत के मुताबिक किया। व अज़अत का सलातुका, और तेरी नमाज तेरे लिए काफ़ी हो गई। वक़ाल लिल आखर, और आपने दूसरे से इरशाद फरमाया, लकल अजर मर्रतैन, और तुझे दुगना अजर मिलेगा, तुझे दुगना अजर मिलेगा। तो अभी इस हदीस से क्या मालूम हुआ? इस हदीस से मालूम हुआ कि अगर तयम्मुम करके नमाज अदा कर ली गई हो और बाद में दौरान वक्त ही पानी मिल गया हो तो ऐसी सूरत में नमाज दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो उसको दोबारा नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो जिस आदमी ने नमाज दोबारा पढ़ी थी, इसे दोगुना अजर मिलने की तौजीह क्या है? इसकी वजह यह थी कि एक अजर तो इसे नमाज पढ़ने का मिला और दूसरा इज्तिहाद करने का। इज्तिहाद अगरचे दुरुस्त नहीं था, ताहम गलत इज्तिहाद पर भी एक अजर मिलता है। तो अब इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे क्या पता चला? तयम्मुम का मसला इससे मालूम हो गया कि तयम्मुम उन्होंने करके नमाज पढ़ ली, तो इसका मतलब है अगर पानी ना मिले तो तयम्मुम करके नमाज पढ़ी जा सकती है। तो जो नमाज तयम्मुम करके पढ़ ली गई है, फिर अगरचे पानी मिल भी जाए तो उसको दोहराने की जरूरत नहीं है। हाँ, अब जब और नमाज पढ़ी जाएगी तो फिर उसके लिए वजू किया जाए। तो इस हदीस से यही बात हमें मालूम होती है। अब यहाँ पर ये जो था ना, नमाज का वक्त था, मसलन जोहर की नमाज का वक्त, तो फिर असर की नमाज का वक्त शुरू होने से पहले पहले तक होता है ना। मसलन आजकल पाकिस्तान के मुताबिक टाइम जो है तकरीबन 12:15 बजे जोहर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। तो अब अगर किसी ने 12:15 बजे तयम्मुम करके नमाज पढ़ ली और फिर उसको 1 बजे, 1:30 बजे, 2 बजे पानी मिल गया, तो फिर अब वो क्या करे? अब वो ये सोच सकता है, जहन में बात आ सकती है कि यार अब तो पानी मिल गया, तब तो चलो पानी नहीं था, अब तो पानी मिल गया है ना, तो लिहाजा मुझे क्या करना चाहिए? मुझे वजू करके दोबारा नमाज पढ़ लेनी चाहिए जैसा कि सहाबी ने पढ़ी। जबकि दुरुस्त मसला क्या है, सही बात क्या है, कि जो नमाज उसने तयम्मुम करके पढ़ ली है उसकी वो नमाज सही है, उसको नमाज दोहराने की जरूरत नहीं है, चूंकि वो तयम्मुम करने से भी वो बिल्कुल पाक हो गया था, तयम्मुम उसका कायम मुकाम था, तो लिहाजा अब उसको नमाज दोहराने की जरूरत नहीं। जब उसकी नमाज हो गई है तो दोबारा पढ़ने क्या जरूरत है? तो दूसरी बात ये मालूम हुई कि हाँ, अब वो असर की नमाज जब पढ़ेगा तो फिर क्या करेगा? तो वो फिर नया पानी चूंकि मिल गया तो वो वजू करेगा, तो अब उसको वजू कर लेना चाहिए। ऐसे ही कोई शख्स, उसने वो जुम्बी था, उसने गुसल करना था, तो लिहाजा वो तयम्मुम करके पाक तो हो गया था, उसने नमाज पढ़ ली, लेकिन अब जब दोबारा पानी मिल गया है तो उसको गुसल कर लेना चाहिए। वो गुसल करेगा और फिर अगली नमाज पढ़ेगा। ऐसा नहीं है कि अब पानी भी मिल गया और अब वो गुसल भी ना करे, नहीं, अब पानी जब मिल गया है तो लिहाजा अब वो गुसल करेगा और फिर नमाज को पढ़ेगा। तो आज हमारा सबक यहीं तक होगा। यहाँ से इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते हम अपने सबक का आगाज करेंगे हदीस नंबर 114 से हम अपने सबक का आगाज करेंगे। तो आज हमने सबक पढ़ा हदीस नंबर 113 का। तो अब हमने जो अहदीस पढ़ी है तयम्मुम के बारे में, अगर किसी का कोई सवाल है, इश्काल है, कोई बात समझ ना आई हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अगर वो हमारी बहन एडमन वाली मौजूद है तो वो सवालात को पढ़ दे, या फिर सारे लोग ना बोला करें, जैसा कि हर किसी को होता है कि मैं भी सवाल पूछ लूँ, लेकिन फिर हमें ना आप लोगों की आवाज़ समझ नहीं आती है। तो आप में से कोई एक बहन वो सवालात सबके पढ़ दें और वो मुझसे पूछ ले माइक खोल के, तो इंशाल्लाह फिर मैं उनके जवाबात दे देता हूँ। जब सारे लोग बोलना शुरू करते हैं ना तो फिर मुझे किसी की बात भी समझ नहीं आती है। तो कोई एक बहन वो सवालात अपना माइक खोल ले और फिर वो सवालात जो भेजे गए हैं तो फिर वो उनको बोल दे ताकि मैं उनके जवाबात दे सकूं। जी
जी आसिया हाशमी, आप ही खोल लें अपना माइक। आसिया हाशमी आप अपना माइक खोल लें और सवालात पढ़ दें। कपड़ों की नजासत के लिए क्या हुक्म है भाई? कपड़ों की निजासत के लिए यानी तो माइक बंद कर दो, सवाल हो गया। जी कपड़ों की निजासत के लिए अगर कपड़ों पर कोई निजासत लगी है और उस वक्त नमाज अदा करनी है तो उसको भी मट्टी के साथ पाक कर लिया जाएगा, वहां पर मट्टी रगड़ देंगे। इसके दलील क्या है? सहाबियात जो थी वो नमाज पढ़ने आया करती थी मस्जिद नबवी में, तो चूंकि पर्दे के अहकाम नाजिल हो चुके थे तो बड़ी बड़ी चादरें ओढ़ा करती थी, तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि जी हम जब अपने घरों से चलती हैं तो हमारी चादरें वो जमीन पे घिसटती हुई आती हैं, तो रस्ते में तो कौम की रूढ़ियां पड़ी होती हैं जहां पे वो कचरा वगैरह फेंकते, तो हमारी चादरें वहां लगती हैं, तो फिर हम क्या उनमें हम नमाज पढ़े? तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ठीक है वो वहां तो लगती है, क्या उसके बाद वो पाक जगह पर पाक मट्टी में भी लगती हैं कि नहीं लगती हैं? तो फिर उन्होंने कहा था हाँ जी उसके बाद वो पाक जगह पर भी लगती, तो आपने फरमाया फिर ठीक है, तो बाद में जब पाक मट्टी लगी तो उसने उसको क्या कर दिया? पाक कर दिया। तो ऐसे ही पता चला कि अगर पानी नहीं है और कपड़े पर अगर नजासत वगैरह लगी हुई है तो वहां उस पर मट्टी लगा देंगे हम, तो फिर मट्टी के लगने से वो नजासत जायल हो जाएगी। पहले उस नजासत को हटाएं, मट्टी के ढेले के साथ उसको साफ कर लें और फिर वहां पर मट्टी लगा दें, तो इंशाल्लाह फिर वो कपड़ा पाक हो जाएगा और उसमें नमाज अदा की जा सकती है, लेकिन जब पानी मिल जाए फिर उसको धो लेना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम शेख, वालेकुम मेरा सलाम। सवाल ये है कि एक शख्स जिसको आई का सर्जरी माइनर हुई है तो चेहरे पर फकत पानी नहीं पड़ना, बाकी सारे जिस्म पर पड़ सकता है, तो इसके लिए क्या मसला है? क्या वजू तो चेहरे चेहरे को धो नहीं सकता पर हाथ पैर सब धो सकता, तो हाँ, क्या वो तो फिर तयमम करेगा या वजू करना है? जी जी मैं बता रहा हूँ, अब वो ऐसा करेगा जैसा कि आपने सवाल में बताया कि सिर्फ उसके चेहरे का मसला है बाकी सारा जिस्म ठीक है, तो वो फिर कुल्ली हाथ धो लेगा, हाथ धोकर के कुल्ली करेगा, अगर कुल्ली कर सकता है या नाक में पानी चढ़ा सकता है तो ठीक है, वगरना फिर वो अगर नाक में पानी नहीं चढ़ा सकता है, मुंह पे पानी नहीं चढ़ा सकता है, तो फिर वो अपने चेहरे का मतलब के वो करके ना कोई कॉटन वगैरह ले और उसके साथ अपने मुंह में ऐसे वो फेर ले उसको, और फिर वो अपने चेहरे पर ऐसे हाथ फेर कर गीले हाथ करेगा थोड़े और ऐसे ऊपर ऊपर थोड़ा सा फेर ले। नहीं, बिल्कुल पानी नहीं लगाना है, वहां हाँ तो पे पानी, जख्म है चेहरे पर। हाँ, तो मैं वही कह रहा हूँ, वो अपने हाथ ऐसे करे उस पे और बस अपने हाथ उसके ऊपर से ऐसे कर ले बस, ठीक हो गया, और बाकी जो है वो अपने आजाद धो लेगा, क्योंकि एक हदीस में आता है कि सहाबी को जख्म लग गया था सर में, तो पट्टियां बंधी हुई थी और उसको गुस्ल की हाजत पेश आ गई थी, तो फिर सहाबा कराम में दो आरा हो गई, कुछ कहते थे कि भी इसको नहाना ही चाहिए, गुस्ल करना चाहिए चूंकि गुस्ल फर्ज हो गया है, तो बाद सहाबा कराम ने कहा नहीं इसको गुस्ल करना नहीं चाहिए बल्कि इसको वो तयम्मुम कर लेना चाहिए, तो लिहाजा उन लोगों ने उसको नहला दिया और उसकी वजह से फिर उसकी मौत वाकई हो गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम लोगों ने इसको कत्ल कर दिया, तो इसलिए उजर की बिना पर वो जैसा भी मुमकिन हो चेहरे पे हाथ भी मत लगाए, कुछ भी मत करे, बस उसकी नियत हो गई है और बाकी आजाद धो ले तो इंशाल्लाह उसका वजू हो जाएगा। वालेकुम, एक जैसे एक पेशेंट है जो ठंडी में ना उनको शुगर है, डायबिटीज भी है शेख, तो उनको ठंडी में जब वो पानी से वुजू कर रही है ना तो बॉडी में बहुत पेन हो रहा है ठंडे पानी की वजह से, क्योंकि वो विलेज साइड में रेदर देन सिटी के हिसाब से बहुत ज्यादा ठंड पड़ रही है, तो फिर वो इस हालत में क्या करे? वो नमाज छोड़ दे रही है, वुजू नहीं कर पा रही। नहीं नहीं नमाज नहीं छोड़ेगा, वो मट्टी का ढेला ले और मट्टी के ढेला ले करके उससे वो तयम्मुम कर ले बस, और फिर नमाज पढ़ ले वो।
क्योंकि पीछे हमने पढ़ा था ना तयम्मुम की जो शर्तें हैं कि अगर किसी को उजर है, जरर है, पानी इस्तेमाल करने की वजह से किसी की बीमारी बढ़ सकती है, जख्म बढ़ सकता है या कोई बंदा बीमार हो सकता है, जैसा कि बहुत इलाके वहाँ ठंड बहुत ज्यादा होती है, पानी बहुत ठंडा होता है, तो उस आदमी को ठंडा पानी इस्तेमाल करने से जुकाम और बुखार हो सकता है, तो वो फिर तयम्मुम करे, खास तौर पे जो बुजुर्ग होते हैं तो वो फिर जो है तयम्मुम करेंगे और तयम्मुम करके वो नमाज पढ़ लेंगे, इंशाल्लाह ठीक होगा। अगर शेख थोड़ा बॉइल वाटर मिला के भी अगर कर लें तो? हाँ, अब ये तो फिर आप बता रहे हैं कि अगर मुमकिन है कि वहां पर पानी गर्म हो सकता है, सहूलत मौजूद है, फिर तो तयम्मुम नहीं करना, तो फिर तो वो भले थोड़ा पानी लेकर के एक एक मरतबा ही वो अपने आजा को धो ले, कुल्ली एक मरतबा कर ले, एक दफा नाक में पानी चढ़ा ले, एक दफा मुंह धो ले, यानी कि कम से कम पानी इस्तेमाल कर ले, तो गर्म पानी अगर है तो फिर तो तयम्मुम नहीं हो सकता, फिर तो उसको वजू ही करना पड़ेगा। तयम्मुम तो उस सूरत में है कि पानी बहुत ठंडा है और बीमारी का खदशा है और ठंडे पानी के अलावा कोई और हल नहीं है, पानी गर्म नहीं किया जा सकता है, उस सूरत में तयम्मुम है। जी ठीक शेख, जज़ाकअल्लाह खैर, समझ गए। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, मुझे पूछना था कि पत्थर पे आप तयम्मुम कर सकते हैं अगर मिट्टी मौजूद नहीं है, कोई कोई भी पत्थर का पीस ऐसे? हाँ जी, पत्थर पर तयम्मुम नहीं हो सकता, तयम्मुम के लिए मट्टी का होना जरूरी है, क्योंकि मट्टी जिस्म पे लगती है ना, पत्थर से तो कोई चीज नहीं लगती है। अच्छा, हाँ, तो बस मट्टी का होना जरूरी है, वो भले मट्टी गर्द कहीं शीशे पे लगी हुई है, कहीं दीवार पे कच्ची जो दीवारें होती हैं वो है, मट्टी का ढेला है, तो वो मट्टी का होना जरूरी है। ऐसे प्लास्टर की दीवार पे हाथ लगाएंगे तो उससे तयम्मुम नहीं हो सकता, पत्थर के साथ लगाएंगे तो नहीं हो सकता, तो मट्टी अच्छा। का होना जरूरी है। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमें कैसे पता चलेगा कि कोई भी मट्टी पाक है, मतलब कि अगर हमें पता नहीं है कि ये मट्टी पाक नहीं है तो उससे भी वुजू हो सकता है? मट्टी जो है आम तौर पर मट्टी पाक ही होती है, जैसा कि कोई भी मट्टी हो तो वो पाक है। हाँ, नहीं नहीं नहीं, सुनेंगे सुनेंगे आप, आमतौर पर मट्टी तो पाक ही होती है, लेकिन अगर कहीं पर मट्टी गीली है और उस गीली मट्टी से बदबू आ रही है, पेशाब पखाने की इस तरह की, तो इसका मतलब यह है कि वो मट्टी पाक नहीं है। किसी बच्चे ने पेशाब किया है, बड़े ने पेशाब किया है, तो वो तो मट्टी अब पाक नहीं ना रहेगी, तो मट्टी का भी पाक होना जरूरी है। तो वो हमें मालूम हो जाएगा, कैसे मालूम हो जाएगा, जैसे हमें देखते हैं कि भाई ये मट्टी खुशक है और इसमें से कोई बदबू नहीं आ रही, तो इसका मतलब वो पाक है। जी, एक शख्स को कान में कुछ मसला है, अगर वो पानी वहां पे लगाते हैं वजू के दरमियान कान का मसा करते हैं ना, तो वहां पे वो फंगस हो जाता है उनको, तो इसके लिए वो क्या करना? हाँ, मैंने जैसा कि बताया भी, अगर कोई भी मसला है, पानी लगने से बीमारी बढ़ती है, जख्म खराब होता है, तो वहां पर वो सिर्फ वहां पर मसा कर लेगा, वहां पर वो हाथ ऐसे गीला करेगा और उसके ऊपर ऊपर थोड़ा सा फेर लेगा। एक तो होता है ना धोना, धोने से तो पानी लगता है, लेकिन गीला करके हम हाथ फेर लेते हैं तो पानी भी नहीं लगता है और मसा भी हो जाता है, तो बस वो ऐसे हाथ उसके ऊपर फेर लेगा और उसके लिए काफी है। अस्सलामुअलैकुम। जी, मेरी वालदा हैं तो वो नमाज पढ़ती हैं तो उनकी आंखें बंद होती रहती हैं ना, तो इसके लिए जरूरी है कि वो आंखें खोल नहीं सकती, तो हम क्या करें इस बारे में? नहीं, वो बीमारी की वजह से आंखें नहीं खोल सकती हैं कि जानबूझ के बंद रखती हैं? नहीं नहीं नहीं, वैसे ही उनको बस नहीं खोल सकती आंखें, कमजोरी कमजोरी मुश्किल से। जी, ये तो इसका मतलब बीमारी हो गई ना, जो बीमारी है वो उजर है, तो उसकी बिना पर ठीक है, वो आंखें उनका खोलना जरूरी नहीं, चूंकि वो तो है ही माजूर, बीमारी है, लेकिन अगर बीमारी ना हो फिर आंखें खोलनी चाहिए, लेकिन अगर उनकी बीमारी है, उजर है, तो फिर इंशाल्लाह ठीक, कोई हर्ज नहीं, वो वैसे ही नमाज पढ़ लें, इंशाल्लाह ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ, गाची के साथ कर सकते हैं, क्योंकि गाची जो है मिट्टी से निकलती है, बेड पे है, वो बेड पे है,
वो भी एक मट्टी की ही किस्म है, तो उसके साथ किया जा सकता है इंशाल्लाह वो पाक। सही। और जो मस्से का है तो हॉस्पिटल में कोई है और उनको मट्टी भी नहीं मिल रही, वहाँ हॉस्पिटल में एडमिट है, बेड पे है, तो क्या करेंगे? तो वो हॉस्पिटल से बाहर जाएंगे और जाके मट्टी ढूंढ के ले आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, सॉरी मैं, क्योंकि हॉस्पिटल जो होते हैं ना, तो हॉस्पिटल में कहीं ना कहीं पौधे लगे होते हैं, लान होता है, तो जो गमला होता है उसमें मट्टी होती है, तो वहां से मट्टी ली जा सकती है। और अगर वो गीली मट्टी, वो मट्टी से कर लेती हैं, मुझे यही पूछना था कि वो इस सिचुएशन में तयमुम कर सकती हैं कि नहीं। हाँ, वो नहीं, आपका सवाल मुझे नहीं समझ। ये पौधों की गीली मट्टी ली जा सकती है भाई, गीली मट्टी रहती पौधों में। हाँ हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि ओहो, ये मेरा सवाल ये था कि अगर नमाज अगर खत्म हो रहा है और वॉशरूम फौरन नहीं जा सकते वजू करने के लिए, तो क्या तयमम कर सकते हैं? अच्छा, ऐसा है आप लोग तयमुम के जो मसाइल है ना, तो कुछ सवाल अब शोर आ रहा है मुझे, एक तो आवाज सुनाई नहीं दे रही है, तो इंशाल्लाह फिर हम सवालात को आप लिख लीजिएगा, तो आइंदा सबक में हम आपके सवालात इंशाल्लाह तयमुम के बारे में लेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ पढ़ते हैं, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलाम।